इस पक्षी को देख के आपको ऐसा लगता होगा जैसे इसकी एक ही टांग है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। असल में ये बिल्कुल ठीक है और उसकी दोनों टांगे भी हैं। तो आखिर दूसरी टांग गई कहाँ? कहीं ये बाबा बंगाली का चेला तो नहीं है ना? दरअसल ये यूनिपेडल रेस्टिंग नाम के नेचर का कमाल है, क्योंकि ये एक टांग पर खड़ा रहता है और दूसरी टांग को अपने शरीर या पंख के नीचे छुपा लेता है। पर भाई ऐसा क्यों करता है? ऐसा माना जाता है कि पक्षियों की टांगों से बहुत ज्यादा गर्मी निकलती है, इसीलिए सर्दियों में वो एक टांग को अंदर छुपाकर शरीर की गर्मी बचाते हैं।